at the view, bro. तो गाइस अभी मजा आने वाला है। जब आप लोग गाइस रियल में यहाँ आगे देखोगे ये पहाड़, ये चांद और ये व्यू देखोगे गाइस, आपको मज़ा आ जाएगा। तो गाइस गुड मॉर्निंग, वेलकम टू अनदर न्यू ब्लॉग। तो गाइस फाइनली वो डेट आ चुका है जहाँ पर हम लोग फर्स्ट ट्रिप पे जा रहे हैं। कैंपिंग और ट्रैक सारी चीज़ें करेंगे। तो वो कौन सी जगह है जहाँ पर हम लोग जाने वाले ट्रैक और कैंपिंग करने के लिए, तो आप वीडियो को आगे तक देखोगे तो आपको पता चल जाएगा हम लोग कौन सी जगह पर जाने वाले। और सारे फ्रेंड्स मेरे घर के बाहर आ चुके हैं। मैं नहीं जाऊँगा तो वो कुटाई कर देंगे मेरी, क्योंकि अभी हम लोग के यहाँ से लेना है बस और ट्रेन, क्योंकि हम लोग का हावड़ा से ट्रेन है तो वो टाइमिंग थोड़ा सा सुबह में है 6:30 बजे। और मैं रेडी हो चुका हूँ नहा धोवा के, अभी मैं जूता पहनूंगा और निकल जाऊँगा। तो चलो अभी चलते हैं, आप वीडियो के एंड तक बने रहना, बहुत मजा आएगा गाइस आप लोग को। फाइनली हम लोग आ चुके हैं हावड़ा स्टेशन। अभी हम लोग को जाके टिकट करवाना है। हम लोग टिकट नहीं करवाए क्योंकि कुछ प्रॉब्लम की वजह से। अभी हम लोग जाएंगे अंदर में, डायरेक्ट टिकट कराएंगे, ऐसे टिकट मिल जाएगा 6 लाख तो कंफर्म हो चुका है। तो गाइस आज हम लोग जा रहे हैं फाइनली कैंपिंग करने के लिए। सारे दोस्त देख सकते हो, ऋतिक है, रोहित है, सुमित है, ये मोटा सुमित है और पीछे भाई है। ये क्या है गाइस, सब कमेंट करके बताना। ये हम लोग का मेन चीज है, कैंपिंग में लगेगा बहुत। तो गाइस फाइनली ट्रेन छोड़ चुका है। इसमें गलत टाइम है, हम लोग का 9 बजे पहुंचने का बात था, बट ट्रेन बहुत ही ज़्यादा लेट था। ये ट्रेन पहुंचाने वाला 3 घंटे 20 मिनट में हम लोग पहुंचा सकती है नहीं सकती वो तो नहीं पता, जब तक पहुंचेंगे नहीं बिल्कुल चुप नहीं देगा। शक्तिमान एक कलोड़ ब्लॉग नहीं बनाने देगा हम लोग। अब तो फेमस हो जाएगा। अभी हम लोग मिनिमम 3 से 3.5 घंटे लग जाएंगे। अभी हम लोग ऑलरेडी ट्रेन ले रहे हैं। 42 मिनट में ट्रेन छूट चुका है। बाकी हम लोग सारा बैग ऊपर में रखा हुआ, सब लोग यहीं पर बैठे हो। इधर है मार तमाशा, मार चेक देते हुए पूरा बहुत मजा आने वाला है। 3 घंटे का सफर है, 3 घंटा में चेंज होगा, ठीक है। और अभी कैंपिंग कर रहे हैं सारे कहाँ पर जा रहे हैं, आपको नेक्स्ट अपडेट मिल जाएगा। अभी टाइम भी नहीं हुआ, अभी से नींद आने लगा। अभी रात भी नहीं हुआ, अभी तो सुबह हुआ है। सो गए रहा और मोटा रात को नींद पूरा नहीं होगा। आ गया इनसेट बात करके मोटा। अबे सुबह 4 बजे उठवा दिया थे लोग इसको। एक लड़का है जिसका नींद खुलता ही नहीं है सुबह में 4-5 बजे, वही लड़का है। और ये पूरा रात नहीं सोया आने के लिए। अभी जाके सो रहा। हर प्लान, जब भी प्लान हम लोग का होता है सुबह में जाने का, कभी नहीं सोएगा, जानता है। सो जाएगा तो फिर उठेगा नहीं और फोन भी नहीं उठाता। देख रहा हम किया एक तो नियम निकाल रहे, देख नहीं कोई नियम से गाली कोई भी देगा, चंदा मार लगेगा। गला में सांप कोई भी देगा, कोई गाली गुप्ता नहीं करेगा। जो गाली गुप्ता करेगा उसका ऊपर चंदा मार कीजिएगा, ठीक नहीं हो रहा, आप गलत कर रहे हैं। पूरा कैडबेरी का तरह इसी वही दूर कर रोहित राम नाम मेरा आड़ा 10 टका खरीद ले सकते गाइस हम लोग। ये पूरे खरीदते हैं 10 टका की बिजनेसमैन दो, ये वाला आप लोग खरीद लो 10 रुपये में। 12 रुपये में देखो, 12 रुपये ज़्यादा नहीं, 15 नहीं तो 12 रुपये में। अभी सलमान खान खाता ना स्टेशन पे ककड़ी, वो ऐसे ही लगेगा। एक दिन में 10 रुपये आराम से आपके 50 पैकेट जाएगा। गाइस सुबह में भी इसको टॉर्च की जरूरत पड़ रहा है। सुबह में भी टॉर्च की जरूरत। मछली बह रहा
तो अभी एक औसम चीज़ दिखाने वाला बस, मज़ा आ जाएगा आपको ये वाला व्यू देख के। कौन बोलता है ट्रेन से घूमने का मज़ा नहीं और व्यू नहीं आता, तो आप लोग आके देखो ट्रेन से, कभी घूम के देखो, किस मज़ा आ जाएगा। गाइस ट्रिप में आकर अगर आप लोग सो जाते हैं तो ये देखो गाइस, ये सो गया, इसको देखो गाइस, ये भी सो गया, और ये देखो गाइस, सब सो गए थे गाइस, सब लोग सो गए। और अभी मैं और सुमित, आप लोग देख रहे हैं व्यू, नज़ारा देख रहे हो, माशाल्लाह। तो गाइस फाइनली हम लोग अभी हो रहे हैं 49 मिनट, और ये देखो अभी यहाँ से थोड़ा सा फिर स्टार्ट हो जाएगा हम लोग का। इस फाइनली हम लोग घाट से लगा चुके हैं, धूप बहुत ही कड़ा है। अरे ये वाला मेरे ही पास रहेगा अभी, सबके हाथ में एक एक बैग है। और अभी हम लोग यहाँ से जाएंगे, ऑटो का भाड़ा पूछेंगे और कहाँ कहाँ हम लोग जाएंगे घूमने के लिए, वो सारी चीज़ें बताएंगे और घुमाएंगे आप लोग को भी। यहाँ पर इतने सारे टूरिस्ट प्लेस हैं यहाँ पर घूमने के लिए। तो गाइस फाइनली हम लोग स्टेशन से जा चुके हैं वहाँ पर आप देखेंगे, मैंने तो जाएंगे वहाँ पर खाना खा के अभी हम लोग यहाँ से जाने में आधे घंटे से 20 मिनट लग जाएंगे, तो चलो वहीं पर जाके बात करेंगे। आ चुके हम लोग और व्यू देखा यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है गाइस, आराम से पहले बैग उतार लेते। तो गाइस अभी हम लोग गए थे, खाना का ऑर्डर दे दिए, 1 घंटे बाद हम लोग थोड़ा सा इधर घूमेंगे। ये देखो यहाँ पर हम लोग ट्रेक भी कर सकते हैं, प्लस लुक एट द व्यू ब्रो, व्यू देखो सिर्फ, ये देखो ये है ब्रोडी लेक, ये वाला जो आपको दिख रहा है, ये मैं आपको नीचे जाके दिखाऊंगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। ट्रैक कर सकते हैं इसका ऊपर हम लोग, ये देखो वहाँ पर ही होटल है, तो आप कर सकते हैं ट्रैक इसका ऊपर, ठीक है, जा सकते हैं। प्राइस थोड़ा हाई है, 70 रुपये में। और गाइस हम लोग का ऑटो भाड़ा कितना पड़ा, ऑटो भाड़ा 500 रुपये बोल रहा था, रोहित बात किया, मैं बता दूंगा, ठीक है। अभी 500 से 400 में आया, ज़्यादा किलोमीटर नहीं है, 12 से मात्र 12 से 8 किलोमीटर है, और उसका 500 रुपये भाड़ा। गर्म नहीं है, बट रोहित बोला 300 रुपये से ज़्यादा देगा ही नहीं, लास्ट में आके वो 300 ही में लेके आया। लूट ले ज़्यादा कुछ प्राइस रखोगे चलो आपको पैसा ले लेगा। प्लस हम लोग तो यहाँ पर घूमने आए हैं, स्टे भी करने आए हैं, तो यहाँ पर पहले हम लोग यहाँ पर देखेंगे, घूमेंगे, क्योंकि यहाँ पर बहुत मुश्किल है गाइस, ये लोग बोलते हैं बहुत मुश्किल है पैसे लेने के लिए ऑटो वाला। जब तक अगर हम लोग घूमने निकले, ट्रैवल करने निकले, ट्रैक करने निकले, कैंपिंग करने निकले हैं, तो जब तक पैदल नहीं चलेंगे तो घूमने का फिर मज़ा ही क्या है। गाड़ी से तो कोई कहीं भी जा सकता है। चलते देखो अभी हम लोग वहाँ पर लेक के सामने जा रहे हैं, यहाँ का व्यू काफ़ी औसम आ रहा है। आप लोग कमेंट करके बताओ आपको कैसे लग रहा है, मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, सही से चल के आएगा। ये देखो ऑटो वाले से बच के रहना, वो लोग आपको लूट सकते हैं पैसों के मामले में। हम लोग स्टूडेंट बोल के 300 रुपये में करवाए थे, बट आप लोग भी देख लेना, यहाँ से बोलेंगे यहाँ से ये बहुत दूर है, यहाँ से ये बहुत दूर है, ये इतना भी दूर है नहीं,
6-7 किलोमीटर ही मुझे लगा। और यहाँ पर बहुत सारी जगह घूमने वाली है, लेकिन ये लोग बताते नहीं है। हम लोग को सारा रिसर्च करके ही हम लोग आए हुए हैं कहाँ कहाँ हम लोग को घूमना है। ज़्यादा दूर है नहीं, बट इनको अगर सारे जगहों का नाम बतलाओगे तो आराम से आप लोग समझ लो 1500 से 2000 रुपये आपके से भाड़ा ले लेंगे। 2-3 जगह 4 जगह घुमाएंगे उसी का। व्यू तो गाइस, यहाँ का व्यू देखो। ये देखो, ये सब जगह में जाए घूमने का मज़ा ही अलग है। वहाँ पर सब नहा रहे हैं, यहाँ पर नहा भी सकते हो, इससे प्रॉब्लम है नहीं। कोई मुझको यूं मिला है जैसे उनको देखो नहाने के लिए डायरेक्ट उतर चुके हैं। इसको देखो, इसको देखो। गाइस ये व्यू, ये ट्राइपॉड लगा के मैं चले जाऊंगा नहाने के लिए, मजा आएगा। ब्राह्मण ये ज़्यादा दूर नहीं जाएगा। रुक पैंट खेल लेते हैं। तो गाइस मेरे सारे दोस्त चले गए यहाँ पर गाना बजा के। तो गाइस ट्राइपॉड में यहीं पर लगा चुका हूँ। और गाइस ये लोग देखो सब अंदर चले चुके हैं नहाने के लिए। मैं भी जाने वाला हूँ गाइस पहले। तो गाइस अभी मज़ा आने वाला है। तो गाइस अभी मज़ा आने वाला है। तो गाइस फाइनली अभी हम लोग नहा लिए और अभी हम लोग कपड़ा पहन रहे हैं। डंडा लेके चले गए। वो गाइस फाइनली हम खड़ी सेफ्टी के साथ आए हुए। सब गार्ड फाड़ लेके आए क्योंकि वो उससे ब्लॉग शूट हो गए थे। ये सब व्यू जो एक रखा हुआ उसमें ज़्यादा टाइम तक चलता नहीं है। 4 से 5 घंटे कैमरा चल जाएगा। ठीक है, लेक का मैं सारी नाम चीज़ें मेरे इसी में होगा। अगर इसका चार्ज खत्म हो जाएगा तो मैं इससे बना बैग रेडी करते हैं, उसके बाद निकलते हैं। एडवांटेज में मेरा फ़ोन है। वैसे हम लोग रेडी हो चुके हैं। देना ना ऋतिक, हम लोग सूखने के लिए ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं सूखने में, क्योंकि धूप बहुत ही कड़ा है। अंदर जाने पे गाइस मज़ा आएगा। क्यों मज़ा आएगा गाइस? क्योंकि अंदर में ठंडा पानी है गाइस। इस जगह में आके ना आपको बहुत मज़ा आ जाएगा। सबके सब रेडी हो चुके हैं। और ये देखो चड्डी मैन को देखो, अभी तक नहीं पहना। और ये अभी हम लोग कहाँ कहाँ जाएंगे घूमने के लिए वो आपको आगे वीडियो में पता चलेगा। बट अभी हम लोग जाएंगे खाना खाने के लिए। हम लोग ऑर्डर दे दिए थे। यहाँ पर देखो, ये यहाँ पर हम लोग ऑर्डर दे चुके हैं। अभी हम लोग यहाँ खाएंगे। इसके बाद गाइस हम लोग यहाँ से निकलेंगे ट्रैकिंग करने के लिए। तो हम उस साइड जाएंगे तो हम उधर में। हो गया मेरा कैश खाता। चलो अभी चलते, पहले खाते हैं। अभी खाना का बिल बहुत लगा। पे कर चलो मेरा बैग वहीं पर है। अभी हम लोग सब बैग लेने जाएंगे। जूता का तो मेरा अच्छे से मारा आएगा, क्योंकि ये वाला जूता पहन के आया हूँ मैं, इसलिए अभी यहाँ पर लगेगा मेरे को। यहाँ देख, बुला देंगे जब साथ हो, जब अपने दुनिया को बुला देंगे। साथ नहीं है तो वीडियो बनाते हुआ ना, बनाते हुआ खाना खाना खाने में क्या है? दाल सब्जी चावल, ये वेज वाला है। वेज ही हम लोग सभी लिए वेज ही। ठीक है गाइस अभी हम लोग खा पी के निकल चुके हैं। 70 रुपये करके प्लेट वेज थाली का। वेज में काफ़ी अच्छा था आइटम जो भी था। लास्ट में हम लोग को चटनी और पापड़ मिला खाने के लिए, काफ़ी टेस्टी था। और अभी हम लोग जा रहे हैं धारागरी फॉल्स। यहाँ से ज़्यादा दूर है नहीं, 7 किलोमीटर है। मतलब हम लोग ऐसे माने तो कोलकाता में जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ से हम लोग हावड़ा ब्रिज, तो पैदल ऐसे अप डाउन कर चुके हैं। अप डाउन हम लोग 12 किलोमीटर हो जाता है। बट हम लोग जा रहे हैं अभी यहाँ से धारागरी फॉल। ज़्यादा दूर है नहीं, 7 किलोमीटर है। तो अभी यहाँ का व्यू लेते हुए जाएंगे और देखेंगे क्या क्या है इस जगह पे घूमने के लिए। वो सारी चीज़ें देखेंगे। ट्रैकिंग करने आए हैं तो
पैदल चल के घूमेंगे। धूप है, टाइम हो रहा है अभी 1:40, तभी धूप तो रहेगा ही। जब धूप कम हो जाएगा तो और मज़ा आएगा। तो अभी जाके हो गई ये लोग का सबका हालत खराब हो गई। ज्यादा दूर भी नहीं है। हाथी ये देखो ये लोग हाथी दिखा रहे हैं। ये देखो हाथी। तो गाइस ये लोग इतने में थक गए। 1 किलोमीटर भी नहीं चला हुआ, उसी में लोग थक गया। अभी तो हम लोग को 6-7 किलोमीटर चल रहा है। सुन थोड़ा देर जाके छावा में बैठ के 10 कदम नहीं चला, अभी तो 1 किलोमीटर एक मिनट गिर गया उसका। नहीं गाइस हम लोग 3 किलोमीटर अभी चल लिए और अभी धूप काफ़ी ज़्यादा है, 2 बज चुके हैं। यहाँ पर है मंदिर जिसको अभी हम लोग एक्सप्लोर करेंगे और आपको दिखाएंगे कैसा मंदिर है, घूम के आएंगे। यहाँ पर बोतल है मेरे पास, ये रहता तो घंटा प्रॉब्लम नहीं होता। ये नीचे में हम लोग थे, ये देखो गाइस यहाँ पर मंदिर है। छोटा सा मंदिर, महादेव का मंदिर। ये देखो ऐसे पूरा ये पत्थर वत्थर से, भाई साहब इतना भारी है, इसको बनाया कैसे होगा। ये देखो काफ़ी अच्छा लग रहा है। त्रिशूल है, लोहा का त्रिशूल है और भगवान के यहाँ पूजा पाठ भी होता है। ये देखो हम लोग यहाँ पर थोड़ा देर बैठते हैं और निकलते हैं यहाँ से। धारागिरी फॉल्स यहाँ से 4 किलोमीटर से। चल तब टाइम कितना हो रहा है? 3:30 बजने जा रहा है। 3 बजने जा रहा है। हम लोग को जाने में 1 घंटे हम लोग को लग गया। हम लोग 1-1:30 बजे और 1 घंटा वहाँ से 3 घंटे और 1 घंटे लगेंगे। हम लोग 4 घंटे तक पहुँच जाएंगे धारागिरी फॉल्स। वहाँ से फिर हम लोग किधर आना है और कैंप पे लगाना है, टेंट लोग उस साइड लगाएंगे। वो देखो हम लोग वहीं से आए अभी, इतना घूम के गाइस आए, इतना घूम के। गाइस रास्तों में देख सकते हो ऐसे बहुत सारे चट्टान है, गिरते रहते हैं यहाँ पर। ये देखो ये रिसेंट में हाल फिलहाल ही गिरा हुआ है, ये देखो। और रास्ता में हम लोग पूरा देख रहे थे, बहुत सारी जगह में थोड़ा गिरा हुआ था, बट यहाँ थोड़ा ज़्यादा ही गिरा हुआ है। ये देखो ये नाम लिख रहा है अपना रोहित, डेट लिख रहा है, डेट आज का डेट। पेड़ वेड़ कटिंग होता है उस टाइम गिर जाता है, या थोड़ा सा ज़्यादा भूकंप आता है, थोड़ा ज़्यादा हवा तेज चलता है, इस टाइम में भी गिरता है ये सब। देखो अभी तो नहीं गिरा, अभी थोड़ा सा 3.5 किलोमीटर होगा, अभी 500 किलोमीटर चल चुका, सब नाम लिख रहा है। चलिए 4 किलोमीटर कंप्लीट हो गया और 3 किलोमीटर है। ये देखो और 3 किलोमीटर, और ज़्यादा दूर नहीं है। थोड़ा ज़्यादा स्पीड हम लोग चल रहे हैं, थोड़ा सा धूप कम हुआ है इसलिए इधर छावा है। हम लोग अभी नीचे की तरफ जा रहे हैं, अभी ऊपर से नीचे की तरफ जा रहे हैं। चलो चलते तो गाइस ये दौड़ के आ रहा है। देखो ये पानी का बोतल क्या कर रहा है गाइस। इतना दूर चल के आए हम लोग, कहीं पे भी कुछ घर वर नहीं दिखा। यहाँ पर फाइनली घर दिख रहा है। ये देखो काफ़ी सुंदर लग रहा है घर, जो जिस तरह से बनाया हुआ, और यहाँ गाँव दिख रहा है। देख ले, पूछ ले किसी से। हाँ इधर ही जाना है, इधर। अरे भाई पूरा मंदिर है, उधर नहीं जाना, इधर। तो गाइस इतना चलने के बाद कल पानी वैसे ही रहता है। यहाँ पर जो भी बिहार में रहते हैं, इससे जो पानी निकलता है गर्मी के में, ठंडा पानी निकलता है, में घर के पानी से बोतल से पानी थोड़ा बता, पी के मजा आ गया। थोड़ा मुंह में जितना भी करेगा उतना वैसे ही पानी निकलता है। जमीन का पानी जल्दी दो। ये स्कूल है यहाँ पर। ऐसा कचरा नहीं। अभी निकलेंगे, अभी हम लोग कैंप नहीं बैठाएंगे। 3:07 हो चुके हैं गाइस, और अभी हम लोग ने पूछा तो वो वाला रास्ता है वो थोड़ा सा दूर पड़ता है, और ये वाला गांव की तरफ से रास्ता है ये थोड़ा सामने पड़ता है, तो हम लोग इस साइड से जा रहे हैं। चलो अभी 3:07 हो चुके हैं, पहुँचते और आधा घंटा लग जाएगा, ज़्यादा दूर नहीं है। और 500 मीटर बस, और 500 मीटर और हम लोग आ गए धारागिरी फॉल्स। गाइस यहाँ हम लोग आ चुके हैं, पूरा फॉरेस्ट जंगल ही जंगल दिख रहा है। पर देखो ओह, यहाँ का व्यू देख रहा है।
बहुत ही अच्छा व्यू आ रहा है यहाँ का, और यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है भाई साहब। तो आ गया इस पीछे बहुत ये देखो फॉरेस्ट का व्यू ऑसम लग रही थी, मस्त लग रहा। अरे वीडियो चालू है। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं धारागिरी फॉल्स, और ये देखो पानी इधर से ऐसे ऐसे गिरता है, बट अभी नहीं गिर रहा। अभी पानी सूखा हुआ है, हम लोग गलत टाइम में आए थे। तो देखते हैं क्या आगे में पानी गिरता है धारागिरी फॉल्स में या नहीं गिरता। चार नवाब कैमरामैन ऋतिक के साथ आगे बढ़ चुके हैं हम लोग। इधर दिखाओ कैमरामैन, इधर दिखाओ फोकस। ये देखो गाइस हम लोग अभी पूरा फॉरेस्ट के अंदर आ चुके हैं, धारागिरी फॉल्स के अंदर। ये देखो ऐसे भी हम लोग को जाना है, और यहाँ पर कचरा नहीं फैलाना किसी को, इसलिए यहाँ कूड़ा फेंकने के लिए ये दिया गया, लेकिन फिर भी लोग यहाँ पर कचरा फैलाते हैं। ये देखो क्या ही बोल सकते हैं वैसे, जबकि कचरा फेंकने का दिया गया है फिर भी यहाँ पर फेंकते हैं फालतू का, फॉरेस्ट को गंदा करते हैं। इसलिए ये सारी चीज़ें ज़्यादातर हाइड रहती है लोगों से। बोतल फेंक दिया, जहाँ वहाँ खा के चिप्स का पैकेट फेंक दिया है भाई साहब, यहाँ स्लिप भी खा रहा है। अरे तेज तो गाइस पानी गिर रहा, थोड़ा सा नहीं यहाँ पानी गिर रहा। ये देखो ये बड़े बड़े पत्थर हैं। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, भाई साहब यहाँ पर शरण लेते थोड़ी देर, बैग खोल के रखते। भाई साहब, और यहाँ पर किसी के फ़ोन में नेटवर्क नहीं है, क्योंकि ये पूरा फॉरेस्ट एरिया है, तो यहाँ नेटवर्क का कोई आता पता नहीं है, दूर दूर तक कोई नेटवर्क नहीं है। तो यहाँ से अगर हम लोग बाहर भी निकलेंगे, गांव तक भी पहुँच जाएंगे, फिर भी नेटवर्क नहीं रहेगा। बहुत रास्तों में जाने के बाद थोड़ा सा नेटवर्क मिलता है यहाँ पर। और ये देखो ये है धारागिरी फॉल्स, जो बारिश के टाइम में थोड़ा ज़्यादा ही यहाँ पर ये रहता है। ये अगर थोड़ा और धारागिरी फॉल्स ज़्यादा रहता, साफ़ रहता, तो मैं नहाने भी चल जाता इसके अंदर, ठंडा पानी होगा। ये देखो व्यू तो काफ़ी अच्छा है, आप लोग भी कभी आओ। बस ये एक ध्यान रखना, यहाँ पर कचरे मत करिए, लोग कचरे फेंक रहे हैं यहाँ पर। मैंने अपना बैग, पानी की बोतल, ये सब यहाँ पर रखा हुआ है। मज़ा आ जाएगा इस जगह पे, यहाँ से रहता है पानी। यही वाला है, अरे भाई हम लोग यहाँ बैठे हुए थोड़ा सा, यहाँ का मजा ले रहे, वो तो है ऊपर। चलिए गाइस हम लोग धारागिरी फॉल्स देख लिए, बट फॉल्स तो इतना हो नहीं रहा था। ठीक है अभी नहीं हो रहा था, बारिश में थोड़ा सही रहता है। अभी तो गंदे है पानी वानी सब, इसमें थोड़ा इतना मज़ा नहीं आया, पर वहाँ पर नहा के बहुत मज़ा आया। यहाँ पर भी नहाने का प्लान था, बट पानी साफ़ नहीं था। बारिश के टाइम में आते तो नहा भी लेते, बट कोई बात नहीं। अब हम लोग यहाँ से जाएंगे, टेंट लगाएंगे, इसके बाद हम लोग यहाँ से जाके, अभी हम लोग को यहाँ से जाना है वहीं बरौडी लेक, फिर इसके बाद वहाँ जाके टेंट लगाएंगे। नहीं तो यहाँ कहीं पर मिलेगा टेंट हम लोग को लगने के लिए, तो हम लोग वहाँ पर भी लगा सकते हैं, और हम लोग को खाना भी बनाना है। चलो अभी चलते हैं, इस जर्नी में पूरा बने रहो। अभी तक सब्सक्राइब नहीं हो गया, सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, कमेंट करो, और पूरा चीज़ें आपको अभी तो बहुत मज़ा आने वाला है। मेरे फ़ोन में ज़्यादा चार्ज भी नहीं है, अभी चार्ज मैं लगाऊंगा, दूसरा फ़ोन है उससे वीडियो शूट होगा। और इसको देखो गाइस, फाइनली अभी हम लोग जा रहे हैं डायरेक्ट बरौडी लेक, जहाँ पर हम लोग कैंप लगाएंगे। यहाँ पर नहीं लगा रहे क्योंकि वहाँ पर लेक का व्यू आएगा सुबह सुबह, उसका अलग ही मज़ा आएगा। वो व्यू चाहिए हम लोग को, प्लस थोड़ा लेक की साइड रहेंगे तो थोड़ा ठंडा ठंडा भी रहेगा, जहाँ पर हम लोग सो सकेंगे। गर्मी बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर पानी रहेगा तो थोड़ा सा फ्रेश मुँह हाथ धो सकेंगे, इसलिए वहाँ पर जा रहे हैं। अभी यहाँ से हम लोग को जाना है फिर से 7 किलोमीटर वापस, तो हम लोग पैदल ही जाएंगे। और बस
तो 1-2 घंटे लग जाएंगे अभी हम लोग को जाते हुए। थोड़ा सा फास्ट पैर हम लोग बढ़ा रहे हैं। अभी सब वहाँ पर जाके बैठा हुआ था आधा घंटे तक, तो थोड़ा सा सबको रेस्ट मिल चुका है। अब हम लोग जल्दी जल्दी पैर बढ़ाएंगे, पार करेंगे। यहाँ से हम लोग जाएंगे कोरोडी लेक, वहाँ पर हम लोग टेंट लगाएंगे और मैगी बनाएंगे और भी बहुत सारी चीज़ें बनाएंगे। चलो चलते हैं, डायरेक्ट वहीं पर मिलेंगे आप। और हम लोग को ऐसे लकड़ी भी चाहिए, तो सब 2-3 लकड़ी हाथों में ले लेंगे, क्योंकि वहाँ जला के फिर हम लोग को बनाना भी है। रात का खाना वही हम लोग को, और फिर सुबह में देखेंगे और भी बहुत सारी यहाँ पर जगह, बहुत सारी घूमने। चलो अभी चलते हैं, यहाँ से निकलते हैं। प्रागरी फॉल्स देख के आपको कैसे लगा आप लोग कमेंट करके बताएं। वैसे आप लोग थोड़ा बारिश के टाइम में आओगे तो आप लोग को अच्छा लगेगा। चलो सबका बाला भी हमें सोचा। रात में थोड़ा सा व्यू देखो इसका, थोड़ा सा डरावना थोड़ा सा और जंगलों में आ चुके हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा साफ साफ दिख रहा है, ये देखो थोड़ा सा पेड़ पौधा नहीं दिख रहा। हाँ लगा। हाँ सुमित, यहाँ भी कैंप लगा सकता है। वहाँ पर अच्छा रहेगा। हाँ बे, जगह सही है बे। गाइस हम लोग अमेज़न जंगल में आ गए गाइस, मज़ा आ रहा है। ये देखो फॉरेस्ट के अंदर मजा ही मजा गाइस, এখানে মজাই মজা আছে। কোনো কোথাও করতে হবে না, ভিউ আছে এখানে। এইটা দেখো, हम लोग डॉगी को डक फैंटेसी खिला रहे हैं, यहीं का है। ये देखो, तो उस टाइम से हम लोग को पीछे आ रहा था, हम लोग के पास बिस्किट भी है, वो खिला दे रहे हैं। चलो अभी चलते हैं। ले तो गाइस अभी हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा साफ़ सफाई कर रहे हैं। इसके बाद गाइस अभी हम लोग टेंट लगाएंगे। हम लोग शॉर्टकट से आए थे, वो वाला मैं रास्ता बता दूंगा कहाँ से आए हम लोग, वीडियो में आपको पता चल जाएगा और आप लोग भी आ जाओ। हम लोग 2 से 3 किलोमीटर हम लोग क्या किया, सेव कर लिया अपना, और अभी हम लोग जा रहे हैं टेंट लगाने और ट्राइपॉड सेट करने। तो टेंट कैसे लगेगा, इतना सारा हम लोग जगह पहले साफ़ कर लेते, इसके बाद लगाते। तो चलो अभी टेंट लगाते। फाइनली हम लोग का टेंट लग चुका है, देख सकते हो। 6 सीटर 6 आदमी इसमें आराम से हो जाएंगे। 6 से 8 आदमी का हम लोग ने मंगाया था, जो 8 पीपल सूटेबल था ये वाला टेंट। ये देखो, ये मैं आपको बता दूंगा कहाँ से लिया है मैंने और कितने में लिया है। बहुत ही कम प्राइस, अच्छे प्राइस में हम लोग ने लिया। ये देखो, ये हुक भी लग चुका है हम लोग का, इसको अच्छे से कर चुके हैं। ये पूरा सेट हो चुका है। इसमें कैपेसिटी देख सकते हो, आराम से 6 से 8 लोग आ जाएंगे इसमें। और हम लोग का सारा बैग है, तो ये लेके आया था बिस्तर, तो ये यहाँ पर लगा देते हैं और बैग सबका बना देंगे तकिया। और यहाँ पर हम लोग का बॉन फायर होगा, इसमें गाइस हम लोग का बनेगा खाना। तो चलो अभी पूरा सेट वेट कर लेते हैं। तो गाइस अभी हम लोग ये वाला थोड़ा सा और थोड़ा जलाया है। अभी टाइम हो रहा 8 बज रहा है। तो गाइस अभी मैगी में मसाला डाल रहे देख सकते हैं, और भाई आग बहुत तेज है, जरा तो अपने सामने रखना भाई। और आग बहुत तेज हो गई है, ठीक है। अभी थोड़ा धरने का वेट से, और भाई कोई नहीं है यहाँ पर, हम लोग मैगी खाएंगे। काफ़ी एक्सपीरियंस अलग होने वाला है। देख मैगी में मसाला डाल के आ जाओ। हमारे लीडर डाल रहे मैगी में मसाला। आधा पादा कौन पादा? रोहित दादा। चलो मैगी को होने दो, अब छोड़ दे, 10-15 मिनट छोड़ दे। अभी थोड़ा सा हम लोग इसको कर लेते रेडी। और मैं इसका व्यू के बारे में बात कर रहा था उस टाइम से। आओ देखो, रहो, कैंपिंग करो। कैंपिंग नहीं करोगे तो रात का व्यू यहाँ देख के आप लोग होटल पे जा सकते हो। काफ़ी औसम व्यू आएगा, मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। सेट करने में सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है
ये देखो ये चांद है ये हम लोग का, और ये देखो ये है पहाड़ जो दिख नहीं रहा होगा आपको वीडियो में, लेकिन जब आप लोग सामने से देखेंगे ना मतलब क्या ही औसम लगेगी। और ये हम लोग का पानी, इसका व्यू औसम लग रहा है। सबका प्लेट आराम से हिलाते हैं। मैगी और हम लोग का मैगी रेडी हो चुका है। मैगी अभी नहीं खाएंगे, थोड़ी देर बाद खाएंगे। अभी हम लोग सब बैठे हुए हैं यहाँ पर। तो फाइनली गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं सोने के लिए। अभी ये लोग थोड़ा सा बैठा हुआ बाहर में, थोड़ी देर बाद आएगा सोने के लिए। ये चला गया सोने के लिए, अभी गेम खेल रहा है। ये देखो डेडपूल, ये मूवी देख रहे हैं। और अभी ये लोग थोड़ा सा वन फायर के सामने है। और अभी मैं जा रहा हूँ थोड़ा सा रेस्ट करने, नींद लेने। इसमें अबे बनाने दो। 5 लोग तो आराम से हो जाते हैं, 6 का थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा ऐसा लग रहा है। ये हम लोग से 5 1 2 3 4 5 पैक ही लाइन से लगाया, लेकिन एडजस्ट करना चाहें तो 6 आदमी भी एडजस्ट हो जाएगा। तो चलो अभी सब चलते हैं सोने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। आपको ये वीडियो कैसे लगा आप लोग कमेंट करके बताना। मुझे काफ़ी मज़ा आया इस पर, इस ट्रिप में। ये फर्स्ट डे है, अभी हम लोग को 2-3 दिन और हम लोग यहाँ पर रहेंगे। और यहाँ पर जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें घूमेंगे, एक्सप्लोर करेंगे और आपको बताएंगे। हम लोग इस वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो पसंद लाइक सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय। अभी तो मैंने ब्लॉग को एंड कर दिया था, बट फिर से स्टार्ट हो जाएगा ब्लॉग। रात को 10:30 बजे करीब सब उठ चुके हैं। ये बहुत जोर भूख लगा है। ये देखो ये देखो ये देखो और ये देखो, बहुत भूख लगा था भाई। ओए शेरू इधर का भाई। ठीक है ऊपर और ये ठीक है। देखो ये अभी फिर से मैगी स्टार्ट हो चुका है बनना। इसको भी दे दे भाई। ये हम लोग का शेरू। ठीक है चलो ये माल रेडी होगी इसे। थोड़ा हर एक बार फुटने दे, उसके बाद उतारेगा। पानी कम है बे, फूटेगा कब? अभी 10 ही बज रहे गाइस, हम लोग 8 बजे सोने चल गए थे। मुझे इतना याद भी नहीं, टाइम भी मैंने नहीं देखा था। हम लोग टाइम ही नहीं देख रहे थे कि हम कितना बजे सोने जा रहे हैं। और यहाँ पर इतना जल्दी अंधेरा हो जाता है, पता भी नहीं चलता। हम लोग मैगी रेडी हो चुका है, 1-2 बज रहा और सोएंगे कितने बजे वो भी नहीं पता हम लोग को। जैसे हम लोग कोलकाता में रहते तो टाइम का पता नहीं चलता। 12-1 बजे हम लोग सोते, यहाँ पर 8 बजे सो गए।